एक बार की बात है, नदी किनारे एक पेड़ पर बंदर रहता था। वह रोज मीठे फल खाकर खुश रहता था। एक दिन मगरमच्छा आया। बंदर ने उसे फल दिए। दोनों में दोस्ती हो गई। मगरमच्छा की पत्नी ने कहा, उस बंदर का दिल मुझे खाना है। मगरमच्छा ने चाल चली और बंदर को अपनी पीठ पर बैठाकर नदी पार ले गया। चालाक बंदर बोला, अरे मेरा दिल तो पेड़ पर रह गया है, चलो वहीं से ले लेते हैं। मगरमच्छा वापस ले गया और बंदर झट से पेड़ पर चढ़ गया।